मैं आपको सबसे पहले बिरयानी बनाने का सबसे आसान रेसिपी सिखाने जा रही हूँ। इसके लिए सबसे पहले मैंने 2 पाई के हिसाब से 500 बासमती चावल को लिया है। बासमती चावल को लेने के बाद इसे अच्छी तरह से हाथों के सहायता से मैं धो लूँगी, जिससे इसमें लगी सारी गंदगी पानी के सहारे बाहर निकल आए। फिर इसे मैं अच्छी तरह से छान लूँगी और उसके बाद मैंने परिणाम स्वरूप एक हंडी में पानी लिया है और गैस के फ्लेम को ऑन कर उसे चढ़ा दूंगी। उसके बाद उसे ढक्कन से ढक दूंगी। थोड़े से पानी गर्म होने के बाद मैं उसे 2 इलायची, थोड़े से दालचीनी और थोड़े से अदरक को मैं घिसकर डालूंगी और फिर उसे मैं ढक्कन से ढक दूंगी। फिर पानी गर्म हो जाए तो मैं सारे चावल को धीरे धीरे करके मैं हंडी में डाल दूंगी। इस तरह करके आप लोग देख सकते हैं। फिर फ्लेम को मैं लो कर ढक्कन से ढक दूंगी, जिससे मेरा चावल कुक हो जाए। अब मैं चावल को कुक हो रहा है कि उसे ट्राई करके देख रही हूँ और मेरा चावल 90% तक कुक हो गया, आप देख सकते हैं। अब इसे मैं पसार लूँगी। सारे चावल को पसारने के बाद मेरा चावल रेडी है, खिला खिला सा एकदम चावल रेडी है, आप देख सकते हैं। अब चिकन को अच्छी तरह से धो लूँगी और धोने के बाद मैं उसे 2 टीस्पून हल्दी पाउडर और थोड़े से स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी। फिर हाथों के सहायता से मैं अच्छी तरह से इसे मिक्स्ड कर लूँगी और फिर इधर चिकन के लिए मैं ग्रेवी तैयार करने के लिए मसाला रेडी कर रही हूँ, जिसमें लहसुन, अदरक, थोड़े से मिर्च और थोड़े से जीरे देकर उसे थोड़ा पानी डालकर अच्छे से पीस लूँगी। मेरा मसाला पीसकर रेडी हो चुका है। अब इसे इधर कढ़ाई में तेल डालूँगी। तेल अच्छी तरह से गरम हो जाए, इसके लिए मैं थोड़े से टाइम तक उसे हीट पर रखूँगी। मेरा तेल गरम हो चुका है। अब मैं सारे प्याज को धीरे धीरे करके कढ़ाई में डाल दूँगी। फिर उसे कुक करती रहूँगी जब तक इसका कलर ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। मेरा प्याज ट्रांसपेरेंट हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब थोड़े से प्याज को उठा के रखूँगी पेरेस्ता के लिए। अब मैरिनेट किए हुए चिकन को मैं प्याज के साथ ही डाल दूँगी। अब अच्छी तरह से कुक करूँगी चिकन को प्याज के साथ, जिससे उसका पानी निकल जाए। पानी निकल आया है। अब मैं चिकन को एक एक करके थाली में उठा लूँगी। सारे चिकन को मैं उठा लूँगी। उसके बाद मेरा जो पहले से रेडी करके रखी थी मसाले, वो मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए, सारे मसाले को डाल दूँगी। फिर इसे मैं अच्छी तरह से कुक करूँगी। थोड़ा धनिया पाउडर दूँगी, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा जीरे पाउडर। उसके बाद मेरा ग्रेवी कुक हो चुका है। अब उसमें मैं थोड़ा पानी डालूँगी। देखिए, उसके बाद सारे चिकन को मैं धीरे धीरे कर उस ग्रेवी में डाल दूँगी। अब सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करूँगी, ढक के कुक करूँगी थोड़ी देर के लिए। देखिए, मेरा चिकन रेडी है। अब ऊपर से मैं बिरयानी मसाला 2 चम्मच डाल दी हूँ। देखिए, मेरा चिकन बनके रेडी। एक एक पीस करके मैं सारे चिकन को उठा लूँगी। अब इधर एक गमला लूँगी। गमला में थोड़े से घी डाल के चारों तरफ हाथ की सहायता से मैं मैरिनेट कर दूँगी और फिर
उस हंडी को लूँगी जिसमें मेरा 90% चावल कुक किए हुए थे। फिर उसमें स्वाद अनुसार नमक को सारे चावल के साथ अच्छी तरह से मैं मिक्स्ड कर दूंगी, जिससे उसका टेस्ट बरकरार रहे। अब उस बिरयानी को स्टीम करूंगी। अब उस चिकन बना के रखी थी उसकी ग्रेवी डालूंगी और थोड़े से ग्रेवी डालूंगी इसमें। उसके बाद इसे चारों तरफ अच्छी तरह से फैला दूंगी। फिर उसमें इस तरह करके चावल को डालूंगी। देखिए फेंक के मैं चावल डाल रही हूँ। फिर उसमें मैं बिरयानी मसाला डालूंगी। देखिए इस तरह करके फेंक के बिरयानी मसाला डालूंगी। फिर मैं थोड़ा चावल डालूंगी। फिर थोड़े से गरम मसाला डालूंगी। देखिए मेरा होममेड गरम मसाला है, ये मैं घर में ही बनाई थी। अब वो चिकन जो पहले से रेडी करके रखे थे वो एक एक करके मैं उसमें रख दूंगी। देखिए जिसको बिरयानी में आलू पसंद है, अंडे पसंद है वो दे सकते हैं। मुझे पसंद नहीं, मैंने नहीं डाला है। अब इसमें थोड़े ग्रेवी, थोड़े से गुलाब जल, थोड़े से केवड़ा पानी किनारे से होते हुए मैं डाल दूंगी। देखिए अब फिर ऊपर से चावल डालूंगी, फिर थोड़े से ग्रेवी, फिर थोड़े से चावल। इस तरह करके मैं 2 लेयर दूंगी। आपको जितना मन करे उतने लेयर दे सकते हैं। फिर मैंने थोड़े गुलाब जल डाली हूँ। अब मैं फिर से चिकन को बैठा दूंगी। देखिए इस तरह करके। अब इसके ऊपर से जाएगा बिरयानी मसाले। फिर सारे चावल को उसके ऊपर इस तरह करके फेंक कर दे दूंगी और सारे चिकन को ऊपर से ढक दूंगी चावल से। बाद में पेरेस्ता पहले से रेडी करके रखी थी वो पेरेस्ता दूंगी। फिर थोड़े से बिरयानी मसाला और ऊपर से मैं आतुर दूंगी, एकदम थोड़े से। चारों तरफ किनारे से होते हुए हाथ को घुमा देंगे। उसके बाद में उसे एक ढक्कन से ढक दूंगी और गैस में चढ़ा दूंगी। उसके ऊपर मैं भारी चीज़ बैठा दी हूँ। मैं सिलबट्टे को रख दी हूँ, आप लोग देख सकते हैं, जिससे अच्छी तरह स्टीम हो जाए। मैं इसे लो फ्लेम में 10 मिनट तक कुक करूँगी। मेरा बिरयानी रेडी है, आप लोग देख सकते हैं, एकदम खिला खिला सा बन के रेडी हो चुका है। इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।